हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप और आपके मिजाज। मैं भारती यादव स्वागत करती हूँ मेरे इस नए वीडियो में। आज मैं लाई हूँ साइंस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो कि आपके किसी भी एग्जाम की तैयारी में या फिर आप किसी भी कंपटीशन परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वीडियो को लंबा ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, पित्ताशय में उपस्थित पत्थर किसका पाचन प्रभावित करता है? वसा का। प्रकाश संश्लेषण के लिए उपस्थित आवश्यक नहीं है? ऑक्सीजन। बेरी किसकी कमी से होता है? विटामिन बी। कौन सा अनुवांशिक रोग नहीं है? रतौंधी। सल्फा औषधि है? सीबाजॉल। कैंसर की चिकित्सा हेतु कौन सा उपचार नवीनतम है? प्रतिरक्षात्मक चिकित्सा। घटपर्णी प्रजाति है दलदली या अधिक नम भूमि की। 100 पोषी स्तर पर उत्पादन को क्या कहा जाता है? प्राथमिक उत्पादक कहा जाता है। एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर के अन्य स्तर में स्थानांतरण के पश्चात घटती है। धान की फसल का रोग झूठ खंड। महाधान सुपर राइस विकसित है जीएस खुशी ने। आयोडीन की कमी से होता है घेंगा रोग। विटामिन के प्रति रक्त स्त्रावी कारक। घाव भरने के लिए कौन सा विटामिन सहायक है? विटामिन सी। विटामिन बी12 जल में विलय। विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग मसूड़ों से खून आना। हार्मोन में कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है? एस्ट्रोजन। कौन सा एंजाइम प्रोटीन को अमीनो अम्ल में विघटित करता है? पेप्सिन। समुद्री घास महत्वपूर्ण स्रोत है आयोडीन का। द्विआधारी पद्धति में 1 किलोवाट केबी बराबर होता है 1024 वाट के। वाईफाई के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? इसका क्रियान्वयन ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क द्वारा किया जाता है। किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात से भी बड़ा होता है? चींटी। सुई चुभने पर निम्नलिखित अंगों में कौन सा दर्द महसूस नहीं करेगा? मस्तिष्क। किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं? गीदड़। कौन सा जानवर ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है? कंगारू चूहा। कौन सा अनाज मानव निर्मित है? टिटरी कैल। मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम कहलाता है गॉस मिर रेशम। पी। प्रचुरीकरण संबंधित है दुग्ध के निर्जमीकरण से। साधारण बैरोमीटर में प्रयोग होने वाला द्रव्य है पारा जल हवा। स्वतंत्र अवस्था में पाई जाने वाली धातु है सोना। वायु शक्ति में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? गतिज ऊर्जा। सर्वाधिक यौगिक निर्माण करने वाला तत्व है कार्बन। न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदक और प्रतिशत दोनों की तरह प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है भारी पानी। वनस्पति तेलों हाइड्रोजनीकरण में किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? निकिल। कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती है? हीलियम। कीटभक्षी पौधे किस मृदा में उगते हैं उसमें कमी रहती है? नाइट्रोजन की। पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग देख सकते हैं? 57%। उत्तरीय गोलध्रव में सबसे बड़ा दिन होता है 21 जून। किस तिथि को रात दिन बराबर होते हैं? 21 मार्च व 22 सितंबर। सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय कितना है? 1011 वर्ष। सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है? ओलिपस मैसी। अरुण ग्रह की खोज कब हुई थी? 1781 ईस्वी में। पृथ्वी द्वारा सूर्य की एक परिक्रमा को क्या कहते हैं? सौर परिक्रमा। पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन क्या कारण है? अक्ष पर झुके होने के कारण। प्लूटो ग्रह की मान्यता कब समाप्त की? 24 अगस्त 2006 को। बुध ग्रह सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? 88 दिन। सूर्य से सबसे दूर कौन सा ग्रह है? वरुण। कौन से ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है? बुध व शुक्र। कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? बुध। किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? शुक्र। किस ग्रह पर जीव रहते हैं? पृथ्वी। पृथ्वी का उपग्रह कौन है? चंद्रमा।
पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर कितने दिन में लगाती है? 365 दिन, 5 घंटे, 48 मिनट, 46 सेकंड। पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? जल की उपस्थिति के कारण। किस उपग्रह को जीवाश्म ग्रह कहा जाता है? चंद्रमा को। चंद्रमा क्या है? उपग्रह। तो ये थे कुछ साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन जनरल नॉलेज की, जो कि मैं आपके लिए लाई थी। चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। फिर मिलती हूँ किसी नए वीडियो में। जब तक कि स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें, अपना और अपनों का ख्याल रखिए।